दोस्तों ये मधुमक्खियाँ हमारे पिछले साल के स्वर्म हैं, है ना, जो कि हम लोग इस हाइव को बंद करके इसी में बैठाए थे। तो गाइस इन लोगों को इस तरीके से रखने के वजह से इन लोगों को चेक जांच करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। इसी वजह से गाइस जो भी इन लोगों ने थोड़ा बहुत शहद लगाया है उसको हम लोग निकालें और ज़रूरत के हिसाब से हम लोग उन लोगों को भी छोड़ देते हैं शहद, है ना। तो आज हम लोग इन लोगों को फ्रेम में इसे फिट करके, ठीक है, छत्तों को रख रहे हैं, क्योंकि फ्रेम लगाने पर थोड़ा मधुमक्खियों को चेक जांच करना, उन लोगों को कंडीशन समझना थोड़ा आसान हो जाता है ना ये। तो गाइस आई होप वीडियो पसंद आया होगा, लाइक फॉलो करना।